जय जगन्नाथ सांग मैंने एबे रिसेंटली ओएसएस सीजीएल प्रिलिम्स रो रिजल्ट आउट है तार किसी दिन पूर्व आमर ओ ट्रिपल एससी आरआई एआरआई अमीन रो मेन्स आंसर किए आउट है दुईटा जाक एग्जाम रे को मैंने दुईटा जाक एग्जाम रे फेल होती कमेंट सेक्शन में टे हाथ टेक दिखाँ हाथ टेक प्रेजेंट पकई दिखाँ ता भर मुझे गोटे ਹੱਸਦੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫਾਂ ਨਾਲ ਡੀਲ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ बिल्कुल सही ତେଣୁ ମୁଁ ସେ ବିଷୟରେ କଥା ହେବାକୁ ଚାହୁଁନି ଯାହା ବି କଥା ହେବାର ଥିଲା ମୁଁ କାଲିର ଭିଡ଼ିଓରେ କଥା ହେଇଯାଇଛି ଆଉ ଏବେ ରିସେଣ୍ଟଲି ଆମର ଏସ୍ଏସ୍ସି ସିଜିଏଲ୍ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଲେଭେଲର ଯେଉଁଟା ବାହାରେ ଏକ୍ଜାମ୍ ତାର ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଆଉଟ୍ ହେଇଛି ସେ ବିଷୟରେ କଥା ହେବା ଆଉ ମାନେ ମୁଁ ଏବେ ଗୋଟେ କ'ଣ ଦେଖିଲି ସିଜିଏଲ୍ର ଟିକେ ପାଟର୍ନ वगैरह चेंज है जमी बैंकिंग रे सेक्शनल कट ऑफ थाए सॉरी कट ऑफ नहीं सेक्शनल टाइमिंग थाए सेमती सीजीएल रे भी सेक्शनल टाइमिंग ऐड करछि मेंस रो तो थिला मेंस रो भी होबार थिला बोली आगुर सब गगन प्रताप सर मन सब कहि देथिले प्रीलिम्स रे सेमती हो बोली माने भाबि नथिले बट एबे ऐड करछि जमी बैंकिंग पैटर्न जमी सेक्शनल रे सेमती एसएससी सीजीएल रे भी सेमती सेक्शनल ऐड ହେଇछि बहुत याडे मालकानगिरी एते गरम माने 42 43 बेले बेले तो 45 डिग्री सेल्सियस पड़ोची आपन सेपटे आपण गाड़ी केमती कोन गरम होची जणेबे ए वीडियो को स्पॉन्सर करछथि इंडिया टॉप एप्लिकेशन अग्रवाल एग्जाम कार्ड पब्लिकेशन आपण माने इंडिया सेंट्रल लेवल हो किबा ओडिसा स्टेट लेवल हो किछि भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम पे प्रिपेयर होछथि जेमिति कि हमर ओएसएससी सीजीएल आरआई ओमिन तापर हमर सेंट्रल लेवल एसएससी सीजीएल सीपीओ जीटीएस जीटी जहां भी हमर सब जाकर एग्जाम पैटर्न पाखा सेम रहउची सिलेबस सेम रहउची मैथ रीजनिंग इंग्लिश जीके सबरो सिलेबस सेम आपको जब किसी बही फॉलो करने चाहते ताहले मु एग्जाम कार्डर आपको सजेस्ट करी बही आपको किसी एग्जाम्पल देखा जमीक यहाँ हूँ आम इंग्लिश बुक इंग्लिश आपने पाइपर ए टू जेड ग्रामर कवरेज ता सहित आपने वोकाबुलरी पाइपर जो कि सिनोनिम एंटोनिम वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन सब रहा 300+ एग्जाम रेडी क्वेश्चंस विथ आंसर भी रोचे तो टी इंडेक्स आप देखी दिखाँ नजर पकई दिखाँ सेमती मैथ रे आपने पाइबे 300+ ट्रिक्स विथ एग्जाम्पल जहाँफल कि आपने मैथ जो क्वेश्चन रोचे आप इजिली इन सर्टकट वे सल्व करेंगे जहाँफल कि आपको टाइम भी बची पार और ये 28+ बेस्ट क्वेश्चन रोचे देन जीके पार्ट को आसवा जीके भी गोटे बढ़िया बुकटा जोटा कि आप ओनली 300 पेज भितर कवर अफ होती टोटाल कंप्लीट जीके जो कि आप चैप्टर वाइज थ्योरी रोचे पूरा बेस्ट वे प्रेजेंटेशन कराई आउ ए पीवाईक्यू 2000+ पीवाईक्यू रोचे देन आम आसवा रीजनिंग को रीजनिंग रे चैप्टर वाइज रोचे विथ टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस आप टाइप वाइज पूरा डाइवर्सिफाई कराई क्वेश्चन गुरा चैप्टर गुरा आपने चाहिए सल्व करेंगे हाँ मैंने एसएससी सीजीएल विषय कथा होते पैटर्न टी चेंज होती मो हिसाब से कट ऑफ तो कम जी आगुरी जमी 140 135 सेमती कट ऑफ जाऊला यूआर अनरिजर्व मेल मैंने कथा कह कहीं तार ही अधिक कट ऑफ जाए तो ये 10-15 मार्क जहाँ भी कम जमी एसएससी आमर सीपीओ मानने यही पैटर्न ही एग्जाम होती सेक्शनल कट ऑफ सॉरी सेक्शनल टाइमिंग थिला तो से पाखापाखि 10-15 मार्क टे डिक्रीज आसाला से कट ऑफ रे तो एथर सीजीएल से भाई हम पाखापाखि 12,000 समथिंग 12,000+ वैकेंसी अच्छी मानने टेंटेटिव और बढ़ी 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 मिनिमम 15,000+ वैकेंसी हो सो आम मानू ओएसएससी सीजीएल प्रिलिम्स क्रैक होनी आरआई ओमिन रो मेंस क्रैक होनी आम एसएससी सीजीएल देखुचे आशा रखुचे क्रैक कर दो रोज आते हैं इस उम्मीद पे आज जीतेंगे कल जीतेंगे परसों जीतेंगे रोज हारते हैं कर ट्राए कले सब संभव माने हो पारे पॉसिबल आम बस किछिटा आमठू मिस्टेक होती आमर क्रैक है सीजीएल आरआई रो मेंस क्रैक है ता मान जे आम एसएससी सीजीएल क्रैक कर परिबानी कि ओपीएससी एएसओ क्रैक कर परिबा आम एबे नेक्स्ट फ्यूचर रे पुणी ओपीएससी एएसओ भी आसीबार अछि सीजीएल तो आसीगला सेंट्रल लेवल रो तो से हिसाब से पढ़ापढ़ी करंतु हेई जीवो आमर टिके पैटर्न वगैरह जो मैंने ओडिशा स्टेट गवर्नमेंट में पूरा प्रॉपर्ली ओडिशा स्टेट गवर्नमेंट में लगुंट से किसी देखुना मो हिसाब से आजिकल कंपटीशन एमती बढ़ला ना आपण मैंने गोटे मो हिसाब से मो फंडा माने आपणकर पॉइंटा लॉजिक मो हिसाब से मैच कर न कर जानी किंतु प्राय समस्त कहते कि गोटे एग्जाम में लागंतु ठीक अच्छे एक्चुअली गोटे एग्जाम में लगे कथा जेहेतु आमर सिलेबस सब सेम अच्छी ओडिशा एग्जाम सहित आमर एसएससी सीजीएल ओपीएससी एएसओ मुझे बैंकिंग बैंकिंग टी अलग बैंकिंग पैटर्न टी अलग थाए मुझे गोटे बैंकिंग एस्पिरेंट थी मु बैंकिंग सहित भी ओडिशा में भी टिके पढ़ुली तो जानी टी डिफरेन्स अच्छी बैंकिंग और ओडिशा भितर से जीके वगैरह सब आड़ हो ओडिशा और सीजीएल रे तो सेटा अलग कथा किंतु मो हिसाब से जदि एबे जो भाया कंपटीशन होची मिनिमम 2-3 माने एका संगे अलग अलग एग्जाम प्रिपेयर हेले किसी ना किसी एग्जाम बाजी जीव तो आइदर से ग्रुप सी हो कि ग्रुप बी हो जमीक आमर ओएसएससी स्टेट गवर्नमेंट
ग्रुप सी रो जति माने सैलरी सेमती हमरो सॉरी ग्रुप बी रो जति सैलरी एसएससी सीजीएल ग्रुप सी रो सैलरी सहित समान हो जाउची तो बाई चांस आपनकर ओपीएससी सॉरी माने हमरो ओएसएससी सीजीएल जति एग्जाम क्रैक न होउची एसएससी सीजीएल रो ग्रुप सी तो एटलीस्ट क्रैक हे परिबो सेही हिसाब रे पढापढी कर परिबा हम तो ऑल द बेस्ट गाइज इति कहि परिबी आपण माने स्टार्ट करंतु आज टू पढापढी हमरो अगस्त लास्ट की सितंबर फर्स्ट आड को एग्जाम हबार अछि प्रीलिम्स सीजीएल रो माने से एसएससी सीजीएल रो तापर डिसेंबर रे हमर मेंस हबार अछि ओएसएससी सीजीएल रो माने एग्जाम टू आरंभ करी कि पोस्टिंग पर्यंत जति टाइम अछि एसएससी सीजीएल तार भीतर एग्जाम कंडक्ट करी कि पोस्टिंग करे दो मो हिसाब रे ओडिसा गवर्नमेंट मतलब लागुची पूरा फेल्ड गवर्नमेंट ओडिसा रो गोटे ता भीतर केते कोर्ट केस चलिबो करप्शन चलिबो पेपर लीक तो छड अलग कथा जहाँ भी आ भीतर किछि भी गोटे हे जाय पारे से स्पेशलिस्ट माने गोटे कोर्ट केस चलछि वर्ष 1.5 वर्ष हेलानी तार किछि अता पता नै किछि भी पारे ओडिसा गवर्नमेंट तो पढ़ापढ़ी करंतु माने जहाँ जो एग्जाम रे फेल होछन से जिंस को मूव ऑन कर चलंतु बस गो अहेड सो दिस इज फॉर टुडे गाइस आउ मु भाबुची कि माने मु जहाँ जहाँ पढ़ुची तार ऊपर जेमती गोटे गोटे मनकर मु 30 टा कोटे क्वेश्चन करली तो तार से 30 टा क्वेश्चन स्लाइड बनै कि मु वीडियो भाबुची आनी बोली माने आपण मानकर गोटे क्वेश्चन माने गोटे क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन टाइप रो हे जिवो मे बी सेतरे मु पूरा डिटेल रे डिस्क्राइब न करि पारे जस्ट इन ए प्रैक्टिस सेशन से भाया जदि आपको भल लगे ताहले मु कंटिन्यू करी ना देखिए मु आने गोटे दुटा वीडियो आने जो व्यूज आसला से माने एंगेजिंग वीडियो लगिला आपको ताहले मु कंटिन्यू करी ना बेकार टाइम वेस्ट हवा कथा माने मु भी ऑफिस रो आसिक थकी जाउची तो पढ़ापढ़ी भी रोचे मोर से हिसाब रे सो ठीक अच्छे नेक्स्ट वीडियो रे देखा हबो थैंक यू।